हेलो गाइस, कैसे हैं आप सभी। डीएस इलेक्ट्रॉनिक्स में आप लोगों का स्वागत है। तो दोस्तों, ये रेडियो मेरे पास बनने के लिए आया था, जिसको मैं बना चुका हूं दोस्तों। इसमें हमारा स्टेशन लग नहीं रहा था दोस्तों। तो जब भी स्टेशन ना लगे, इस प्रकार की समस्या अगर आपके पास आए दोस्तों, अगर आपके रेडियो में भी अगर जब हम इसको ट्यूनिंग करते हैं तो स्टेशन नहीं लगता है, तो कहाँ पर देखना चाहिए, इस चीज़ के बारे में आप लोगों को मैं जानकारी देता हूँ। तो दोस्तों, हमें सबसे पहले जो ये सेलेक्टर है फ्रेंड्स, जो इसके बैंड सेट करने का सेलेक्टर है, वहाँ पर हमें पेट्रोल डालकर दोस्तों अच्छे से इस प्रकार से ऐसे 3-4 बार कर लेना दोस्तों अच्छे से, ताकि यहाँ पर जो कार्बन वगैरह, जो धूल वगैरह कुछ लगा हो वो साफ़ हो जाए। इस चीज़ को आपको सबसे पहले कर लेना है। और दूसरा, यहाँ पर देखना दोस्तों, जो यहाँ कार्बन इसके रॉड पर जो यहाँ कॉइल लगा हुआ है, वो कॉइल का वायर यहाँ कनेक्ट है कि नहीं, इस चीज़ को आपको देखना है दोस्तों। और इस प्लेट के जो प्रिंट साइड में दोस्तों आपको देखना है कि कहीं पर प्रिंट वगैरह छूटा थोड़ी है, इस चीज़ को आपको देखना है। इस आईसी की टांग पर जितने भी प्रिंट है वो अच्छे से सोल्डर हुआ है कि नहीं, इस चीज़ को देख लेना है। और फिर दोस्तों, ऐसे जो यहाँ पर देखिए, यहाँ इस प्रकार से घुमाने वाला है, वहाँ आप इस प्रकार से टेस्टर वगैरह लेकर दोस्तों, स्क्रू ड्राइवर लेकर इस प्रकार से घुमा घुमा कर आपको देखना है दोस्तों कि इस प्रकार से हम जब घुमाते हैं तो आवाज़ क्लियर आ रहा है कि नहीं, इस चीज़ को आपको देखना है। फिर भी ना पकड़ फ्रेंड्स, तो हमें इस गैंग को चेंज कर देना है, जिससे ये जो स्टेशन सेट नहीं हो रहा है वो प्रॉब्लम 100% हमारा सही हो जाएगा। तो मैंने इसमें यही ट्रिक आजमाया दोस्तों, और मेरे पास जितने भी रेडियो आता है मैं उसका ऐसे ही रिपेयरिंग करता हूँ और वो बिल्कुल सही हो जाता है। तो इन सारे स्टेप को आपको फॉलो करना है दोस्तों, तो आपका रेडियो 100% रिपेयर हो जाएगा। तो मैं अभी आप लोगों को इसको चालू कर कर दिखा दे रहा हूँ। तो ये देखिए दोस्तों, हमारा ये रेडियो बिल्कुल सही हो चुका है। हमने इसमें यही ट्रिक यूज़ किया, अब हमारा ये बिल्कुल सही चल रहा है। तो दोस्तों, ये जानकारी कैसा लगा प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताना, और इलेक्ट्रॉनिक्स वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए दोस्तों।